अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, ग्लोबल बर्ड्स लवर्स में खुशामदीद। दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोग मुलाहिज़ा कर सकते हैं हमारे एक सब्सक्राइबर के पास 25 से 30 पीसेस क्रीम कॉकटेल के मौजूद हैं। माशाल्लाह से काफ़ी हेल्दी हैं, एक्टिव हैं। साइज़ वगैरह आप लोग मुलाहिज़ा कर सकते हैं। अच्छा दोस्तों, इनकी लोकेशन मैं आपको बता देता हूँ। इनकी लोकेशन है न्यू कराची, सेक्टर 5F, दुआ चौक। 2500 रुपये पर पीस ये डिमांड कर रहे हैं। अगर आप लोग तमाम बर्ड लेंगे तो स्पेशल डिस्काउंट आपको दे दिया जाएगा। अगर आप लोग हमारे चैनल के रेफरेंस से बात करेंगे तो इंशाल्लाह आपको इसमें भी डिस्काउंट दे दिया जाएगा। स्क्रीन पर मैं आपको इनका नंबर दे देता हूँ। अगर आप लोग ये बर्ड लेने में इंटरेस्टेड हों तो डायरेक्टली आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। बर्ड्स की क्वालिटी वगैरह आप लोग वीडियो में मुलाहिज़ा कीजिए।